ম্যাগনিফিকেশন আমি বাহার করিবা ইন টর্মস অফ ইউ এন্ড এফ। মু কইলি ইন টর্মস অফ ইউ এন্ড এফ, এটা আমি কহুছন্তি ম্যাগনিফিকেশন বাহার করিবা। তমে সেতবেলে ম্যাগনিফিকেশন কোন করছিল, এম ইজ ইকুয়াল টু আমি কইতেলে কেতে মাইনাস ভি বাই ইউ ইকুয়াল টু তুমি করিছ, অর এইচ টু বাই এইচ ওয়ান কর না, এস ম্যাম। কালি ক্লাসে মু কইতেলে কইতেলে নোটস দেবি নি আজি দেবি বলি। এবে যখন আমি ম্যাগনিফিকেশন বাহার করিবা ইন টার্মস অফ ইউ এন্ড আমি কহুছন্তি এফ, সাপোজ আমাকে ফোকাল লেন্থ কিছু নাহি, সাপোজ নাই ফোকাল লেন্থ অছি আমাকে কিছু ইমেজ নাহি। আকচুয়ালি মই এটা প্রুফ করে দউছি, তম কাম হলা ফর্মুলা মনে রাখিবা। তমে দেখিব লিখিব মোর কোন মিরর ফর্মুলা, ওয়ান বাই ইউ প্লস ওয়ান বাই ভি ইকুয়াল টু ওয়ান বাই এফ, এইটা আমি কহুছন্তি। এবে বোথ সাইডে যদি মু ইউ মাল্টিপ্লাই করিবি, শুন মন দেখি, বোথ সাইডে যদি মু ইউ মাল্টিপ্লাই কলি লেখিলি ইউ ইউ ক্যানসেল, ওয়ান প্লাস ইউ বাই ভি ইকুয়াল টু কেতে পাইলি তানি কান্ত বুঝছ তু ইউ বাই এফ। এবে কুহ মতে যদি মু মাইনাস ইউ বাই ভি করুছি, মানে এই ইউ বাই ভি টাকু রাইট সাইড কু নেই যিবা, ইউ বাই এফ টাকু লেফট সাইড কি নেই আসিয়া, ওয়ান মাইনাস ইউ বাই এফ হব নাকি, এতকি পাইল। এবে কুহ এটা কু মু যদি এলসিএম নেবি এফ মু কেতে লিখবি, এফ মাইনাস ইউ ডিভাইডেড বাই এফ। এবে মাইনাস ইউ বাই ভি অছি, বট আমার ম্যাগনিফিকেশন ফর্মুলা কোন, এম ইজ ইকুয়াল টু ভি বাই ইউ মাইনাস ভি বাই ইউ, সো মাইনাস ভি বাই ইউ যদি মু করিবি রেসিপ্রোকালটা করে দেবি, আর ও বি রেসিপ্রোকাল হয়ে যাব, আর ও রেসিপ্রোকাল হয়ে যাব, মানে কেতে লিখবা এফ বাই এফ মাইনাস ইউ, বুঝিল এবে সমস্তে। সো ম্যাগনিফিকেশন এবে বাহলা ইন টার্মস অফ এফ এন্ড ইউ, শুন তোমাকে ইমেজ নাহি, যদি ইমেজ নাহি কিছু অসুবিধা নাই, ম্যাগনিফিকেশন বাহার করিবার অছি, যদি দেলা বাহার করিয়াকু ম্যাগনিফিকেশন, দেন এম ইজ ইকুয়াল টু এফ বাই এফ মাইনাস ইউ। আমাকে এটা ইমেজ ডিস্টেন্স কিছু দরকার, দেখিলো ভি কোন দরকার দরকার নাই, দেন বাহার করিবার নাই। তারপরে আসিব ম্যাগনিফিকেশন ইন টার্মস অফ ভি এন্ড এফ। এবে যদি আমাকে ইউ দেই নথিব, এ ভি দেইথিব, যদি আমি ম্যাগনিফিকেশন বাহার করিবা ভি এন্ড এফ র, ওয়ান বাই ইউ প্লস ওয়ান বাই ভি ইকুয়াল টু ওয়ান বাই এফ হেইগলা। এবে মাল্টিপ্লাই করিদেব বোথ সাইড ভি, যদি বোথ সাইড ভি মাল্টিপ্লাই করিদেলে রহিলা, তাহলে এবে মতে কুয়া ভি ভি ক্যানসেল হেইগলা, ভি বাই ইউ টা মু কেতে পাইলি ভি বাই এফ কি নাই, প্লস ওয়ান এটি থিব হেইগলা। সো এবে আমি কোন করিবা, ভি বাই ইউ টাকু রাইট সাইড কু নিও, ভি বাই এফ টাকু লেফট লেফট সাইড কু আনো, ওয়ান মাইনাস ভি বাই এফ ইজ ইকুয়াল টু মাইনাস ভি বাই ইউ হেইগলা। এবে কুহ মতে ম্যাগনিফিকেশন এম ইজ ইকুয়াল টু মাইনাস ভি বাই ইউ অছি কি নাই, অছি, তার মানে এম ইকুয়াল টু মাইনাস ভি বাই ইউ ইকুয়াল টু, মু যদি এইটি এফ টা নেই যাবি এলসিএম, তাহলে কেতে হয়ে যাব এফ মাইনাস ভি ডিভাইডেড বাই এফ হেইগলা। তো আমি পাইগলে এবে ম্যাগনিফিকেশন ইন টার্মস অফ ভি এন্ড এফ, আমাকে এটি ইউ হি দরকার নাই, বুঝিল কি রে, হেলা শুন। সো এতিকি জিনিস আমি জানিলে, কালি গোটে প্রবলেম করাইছিলে, আজ আর গোটে প্রবলেম করাইবি, তারপরে তুমি কেতটা টার্ম আমি এটি কোন কোন সব ইউজ করি পারিবা সেই জিনিস গুলা দেখিবা, হেলা। তো কোন টাইম ক্লাস তুমি একটা কাম করিব, বিএড 5 6 পিলা অপটিক্স সরলা পরে নহলে মু টিকে সার্কুলার রোটেশনালটা স্টার্ট করে দেবি, তাঙ্কর টিকে পড়াই দেবি, তুমি কোন করিব আসুথিব, বুঝি পারল কি, তুমি জয়েন হউথিব, সরি গলা পরে আউ তারপরে তো সব পড়াই আসব, আর তুমি জয়েন করিব নি, টিকে পড়াই দেবা, যদি কহুছ পড়াই দেবা আসুনি বল। দেখ কোন আমি কহিলে, এবে কালি প্রবলেম করাইছিলি তারনি কাল শুনু থা, সব সরি গলানি তো আসুছু, শুন কালি প্রবলেম করাইছিলি কোন, এবে মু আউ গটা প্রবলেম করিবি। এবে মতে কহ মিরর র ফর্মুলা আমি কোন লিখুছন্তি, ওয়ান বাই ইউ প্লাস ওয়ান বাই ভি ইকুয়াল টু আমি কেতে লিখিবা ওয়ান বাই এফ, শুন an object is placed 5 cm in front of a concave mirror, object distance ta dela 5 cm in front of a concave mirror, se deichi concave mirror ro radius of curvature se dela tumaku kete 15 cm concave ra deichi, concave mirror ro radius of curvature tumaku dei dela 15 cm mirror hela concave, tumaku directly kahuchi last year directly asthila
कॉन्वेक्स मिरर फोकल लेंथ केते कॉन्केव मिरर फोकल लेंथ केते डायरेक्टली आछि इवन इफ 2019 ने भी आछला न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को कोन कहा जाय लॉज ऑफ इनर्शिया बोली फर्स्ट ईयर 2019 नहीं आछि प्रीवियस ईयर गोटे गोटे सेट आछुछि गोटे गोटे सेट आछुनी तमे तमको सब पे प्रिपेयर करियो पड़िबो से पे तमको दैछि फाइंड द पोजीशन पचला फाइंड द पोजीशन नेचर एंड मैग्निफिकेशन ऑफ द इमेज इन ईच केस पोजीशन पचारा नेचर पचारा आउ गोटे कौन पचारा आमको मैग्निफिकेशन आमको पचारा है आमको पचारे कह मिरर देला कॉनकेव मिरर फोकल लेंथ कॉनकेव मिरर रो पॉजिटिव ना नेगेटिव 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 ता माने आमे बे केते लिखिबा कॉनकेव मिरर रो नेगेटिव ता माने 1/u आमको 1/v पोजीशन दरकार पोजीशन ऑफ इमेज ता आमे जानि ले ही आमे कहि परबा कोन हमरो नेचर ता कोन होबो इमेज रो ताले 1/f इक्वल टू आमे केते लिखि परबा 1/v इक्वल टू 1/f माइनस 1/u के नाही हला 1/v इक्वल टू 1/f माइनस 1/u आमे कहउचंती रेडियस ऑफ कर्वेचर 15 सेंटीमीटर दैछि फोकल लेंथ केते होबो -7.5 वेरी गुड -7.5 माने रेडियस ऑफ कर्वेचर ता हेजबो 7.5 नै कि जेहेतु कॉनकेव सेथि पै -7.5 पे हमें पुट करले माइनस रहिला 1/u टा केते पुट करबा -5 वेरी गुड -5 सरला एबे जदि हमें -5 पुट करचोनी 1/v रखिली -1/7.5 +1/5 हबो कि नाही आकु कैलकुलेशन करले तमे 1/v केते पाई जिवो -1/7.5 +1/5 तमे एटा पाई जो 1/15 कैलकुलेशन करिवो ताले v टा केते पाइलो 15 सेंटीमीटर जदि पॉजिटिव आसला इमेज टा कोन रियल ना वर्चुअल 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 इमेज कहिथिले जदि पॉजिटिव आसि माने वर्चुअल इमेज ये कोन हबो पछपटरे क्रिएट हबो को मिरर नै छंती कॉनकेव मिरर काली कोन कहिथिले ओनली कॉन्वेक्स मिरर जदि थिबो जदि कॉन्वेक्स तम पचारला तम भाग्य जोर कॉन्वेक्स पचारले किछि करिवनि बाहर बिकॉज़ कॉन्वेक्स ता ऑलवेज गिव्स वर्चुअल इमेज सबु बेले कॉन्वेक्स वर्चुअल देबो जे वर्चुअल से तमरे इरेक्ट कहिछ सो कॉन्वेक्स आसिला माने वर्चुअल मारिबो बाकी मते जदि कॉनकेव दैछि चेक करिवा कॉनकेव रे मुएथि पाइले पॉजिटिव पॉजिटिव इमेज जदि पाउछन्ती नाहले मो कॉनकेव मिरर पई एटा मोर को इमेज हला वर्चुअल इमेज जे वर्चुअल से आसिला इरेक्ट एटा मु पाई गली पोजीशन पाइली 15 सेंटीमीटर नेचर रे पाइले वर्चुअल एंड इरेक्ट तापर से कोन देथो नेचर रे वर्चुअल इरेक्ट कॉमा देकि देथो से लिखितो कोन वर्चुअल नेचर रे कॉमा इरेक्ट आउ गोटे से कॉमा देकि भी लिखितो कोन लिखितो इदर डिमिनिश्ड नहले से लिखितो मैग्निफाइड जदि बड हला मैग्निफाइड जदि सानो हला डिमिनिश्ड कॉनकेव मिरर रे देखो मैग्निफिकेशन बाहर करले हमें चेक करबा मैग्निफिकेशन केते मु रखली -v/u माइनस तमरो रहिला साइन वी केते पाइलो 15 प्लस 15 कि नाही यू टा केते -5 ताहले मु केते पाइली 3 कि नाही 3 पाइले ताहले मैग्निफिकेशन अदर फार्मूला हमें कोन कहउतले हाइट ऑफ इमेज बाय हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू हमें पाइले 3 ताले हाइट ऑफ इमेज ता h2 माने तारिनी कांतो इमेज रा हाइट h1 माने ऑब्जेक्ट रा हाइट बुझि पल्लु सो हमें ऑलरेडी मैग्निफिकेशन 3 पाइ गेले किंतु मु जो 3 टा पाइली इमेज डिस्टेंस आ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नै मु त जानि परबिन ना मोर ऑब्जेक्ट ता बडो कि सानो हाइट अनुसार सो h2 इज इक्वल टू मु रखली 3h1 ता माने एबे मु कोन कहि परबी वर्चुअल हैला इरेक्ट हैला किंतु जो इमेज फॉर्मेशन हैला 3 गुणा ऑब्जेक्ट हु बडो बुझि पल्लो ता माने एबे नेचर रे हमें कोन लेखि परबे नेचर वर्चुअल इरेक्ट आ गोटे लिखि परिया मैग्निफाइड बड़ ना कि रे मैग्निफाइड कहि परबो एनलार्ज कहि परबो लार्ज कहि परबो तमे सरीला एटा बुझिलो समस्त बुझिलो त माने यस मैम ता माने गोटे फॉर्मेशन ऑफ इमेज पाई काम को कोन दरकार गोटे स्फेरिकल मिरर्स रे स्पेरिकल मिरर्स रे गोटे फॉर्मेशन ऑफ इमेज पाई कोन दरकार स्पेरिकल मिरर पाई का फर्स्ट पॉइंट तमे एत्ती की पॉइंट माने रखियो
जत्ते मो प्रीवियस करैली खाली प्रॉब्लम दि तीनटा देखि दबो जहा मोर नोट्स रे जीवो बाकी एतिक जेंस मन रखबो माइंडफुली एतिक जेंस मन रखबो करबो फॉर एनी स्फेरिकल मिरर कॉनकेव दो कि कॉनवेक्स दो मो कहले इन टोटल स्फेरिकल मिरर फॉर एनी स्फेरिकल हमें कौन कहले फॉर एनी स्फेरिकल मिरर फोकल लेंथ f इज इक्वल टू r / 2 कि नहीं हला मिरर फार्मूला कौन मन रखिबो 1 / u + 1 / v इक्वल टू 1 / f कि नहीं नहीं कि यही 1 / u + 1 / v इक्वल टू 1 / f जगह रे मु 2 / r लिख परबी कि नहीं देखिलो बिकॉज़ एफ टा आर बाय टू लिखी परिबा पॉइंट्स गुडा कहू छी खाली एतिके जिंस गुडा माने रखिबो नेक्स्ट पॉइंट हमें कोन कहि परिबा मैग्निफिकेशन m इज इक्वल टू मु लिखी परिबी कि नहीं h2 / h1 इज इक्वल टू माइनस v / u इक्वल टू हमें लिखी परिबा कि नहीं f / f - u इक्वल टू हमें लिखी परिबा कि नहीं f - v / f हैला यस मैम एतक जिंस हमें कले नेक्स्ट कौन पॉइंट्स माने रखिबो खाली कहली पॉइंट्स माने रखिबो बेसी किछ माने रखिया दरकार नै खाली पॉइंट्स माने रखिबो कौन आ कहि परबा इफ m इज नेगेटिव जदी मैग्निफिकेशन तमे नेगेटिव पाइलो देन दैट इमेज इज रियल इमेज आमे कहले रियल इमेज एंड जदी मु मैग्निफिकेशन पाइबी पॉजिटिव दैट इमेज इज वेल एउटु तमे जानी परबो सल्ला फोकल लेंथ एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर फॉर ए कॉनकेव मिरर इज नेगेटिव f एंड r नेगेटिव हबो कि नहीं हां कि नहीं कहो जदी हमें कहउचंती f टा नेगेटिव f इज इक्वल टू r / 2 ऑब्वियसली r टा नेगेटिव हबो सो फॉर ए कॉनकेव मिरर फोकल लेंथ एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर नेगेटिव यस और नो एगला एंड फॉर ए कॉनवेक्स मिरर बोथ फोकल लेंथ एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर इज पॉजिटिव बुझिलो हेला किरे आज्ञा मैम आज्ञा मन रखिबो आउ भी गोटे गोटे मन रखि परिबो कोन जदी मोर रियल ऑब्जेक्ट तमर रियल हो बा वर्चुअल हो ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज नेगेटिव जो जहां भी मिरर थाउ आमे रखिबा रियल ऑब्जेक्ट माई यू इज नेगेटिव वर्चुअल ऑब्जेक्ट माई यू इज नेगेटिव एंते आमे कहले बट रियल ऑब्जेक्ट माई यू नेगेटिव एंड वी नेगेटिव नहीं कि एंड वर्चुअल इमेज पाई का यू नेगेटिव वी पॉजिटिव एमते करके मन रखिबो तमे कोना घोसिबो कि जते ट्रिक्स अप्लाई करो ता माने यू इज नेगेटिव फॉर नेगेटिव ता यू कॉमन रहला वी जदि पॉजिटिव होबो वर्चुअल इमेज यू नेगेटिव वी जदि नेगेटिव होबो रियल इमेज एतके दिन से मन रखिले तापर कोन गोटे इंपोर्टेंट जिंस देला डू नॉट पुट एनी साइन टू अननोन क्वांटिटीज कोन लिखिली डू नॉट पुट और डू नॉट गिव any sign ame koi pariba to unknown quantity jodi kichi quantity unknown achi tame ta pai konosi sign put karoni bujhi parle be automatically it appear in the final result jaha thibo eta automatically appear karibo ta mane kon kahuchi suppose 1 / u + 1 / v equal to 1 / f achi tamaku ऑब्जेक्ट डिस्टेंस अछि इमेज डिस्टेंस भी अछि फोकल लेंथ पछि सपोज कॉनकेव मिरर पछला तमे जानछो कॉनकेव मिरर रो फोकल लेंथ नेगेटिव किंतु हमहु जदि फोकल लेंथ पछरि छि हमे एथि नेगेटिव साइन पुट करिवनि ऑटोमेटिकली से फोकल लेंथ दा नेगेटिव हे के बाहरिबो एबे बुझिलो यस मैम हैला जदि पछरि छि सपोज तमको ऑब्जेक्ट पछरि छि इमेज दे छि फोकल लेंथ पछ एथि तमको -1 / u पुट करिवार किछि नै ऑब्जेक्ट पछरि छि माने सेटा ऑटोमेटिकली नेगेटिव हे के बाहरिबो रिजल्टटा ऑटोमेटिकली नेगेटिव हबो बुझिलो कि रे हैला सो स्फेरिकल मिरर पई के एतिके जिंस हमें मन रखे एतको जिंस हमरो दरकार स्फेरिकल मिरर पई माने एमति हमें कहले फोकल लेंथ थिबो देन मैग्निफिकेशन कोन हबो मैग्निफिकेशन जदि पॉजिटिव कोन नेगेटिव कोन ऑब्जेक्ट पॉजिटिव नेगेटिव कोन ए सब जिंस पॉइंट्स देके मु लिखि छी फॉर्मेशन ऑफ इमेजेस बाय स्फेरिकल मिरर पॉइंट्स दिया है छी तमो काम हैला केवल बाहर करिवो बुझि पालो एबे लो आ गोटे करिबा
आ गोटे करिबा सुनो से देला गोटे क्वेश्चन क्वेश्चन देला ए कॉनकेव मिरर ए कॉनकेव मिरर और फोकल लेंथ से दे देला 10 सेंटीमीटर दे थी इज प्लेस्ड एट ए डिस्टेंस ऑफ 35 सेंटीमीटर फ्रॉम ए वॉल 35 सेंटीमीटर रे गोटे वॉल अछि सी कोन कोचे 10 सेंटीमीटर डिस्टेंस रे रहि छि फोकल लेंथ रे से देला कि हाउ फार द वॉल शुड एन ऑब्जेक्ट बी प्लेस्ड टू गेट इट्स इमेज ऑन द वॉल से कोन पता छि How far should the object is placed so that we can get image at the wall? तमे wall ले image पाइबो से ऐसी के हमको देला सुनो से कौन दे छी गोटे concave mirror अच्छी गोटे wall टा ताठु 35 सेंटीमीटर डिस्टेंस रे अच्छी ना एठे मोर वालटा अछि मिरर रो वालटा देते केते दे छि से 35 सेंटीमीटर हला कि रे एठे लेट मोर ऑब्जेक्ट अछि ए बी ऑब्जेक्ट अछि केते दे छि अछि ऑब्जेक्ट दे छि एसे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमको पचारि छि केते रे आमे ऑब्जेक्ट ता को रखिबा केते सेंटीमीटर रे आमे ऑब्जेक्ट ता को रखिबा जेमिति कि इमेज आमे पाइबा कोठी वॉल ले ता माने इमेज डिस्टेंस ता तुमको केते दै छी 35 वेरी गुड -35 बोली बनी ता पर से कोन दै छी फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर ओबवियसली मोर आसीला रेज गुडा आसीबो फोकल लेंथ से दै छी एफ ता 10 सेंटीमीटर फोकल लेंथ हमको दै छी 10 सेंटीमीटर रे सल्ला हेबे को लेंस दै छी को मिरर दै छी कॉनकेव मिरर कॉनकेव ताने मु केते लिखिबी एबे बुझि पालो क्वेश्चन से एंटी देखला ताहले हम एतला अप्लाई करिबा एबे मिरर फार्मूला लिखिबा 1/u + 1/v = 1/f हमको ऑब्जेक्ट पचारि छी मु कोन कहितली डू नॉट गिव एनी साइन टू अननोन क्वांटिटी जदी हमको पचारि छी हम बाहर करिवार नै जोटा नोन सेइथिरे ही साइन दवा जोटा अननोन पुट करिवनी हमको यू पचार छी ऑब्जेक्ट तमे नेला माने कोन ऑब्जेक्ट को नेगेटिव नि माइनस यू एठी पुट करिवनी ताले मु 1/u = लखली केते 1/f -1/v हे गला मोर एफ केते दै छी आ वी केते दै छी मते एफ दे छी केते 10 सेंटीमीटर बट कॉनकेव मिरर मु रखली -10 सल्ला माइनस आसीला इमेज दे छी केते 35 बट इमेज ता हमर कोन अछि इन फ्रंट ऑफ द मिरर -1/35 हैला -1/35 हेला कि रे आगे मैम कैलकुलेशन करो 1/u -1/10 +1/35 आसीबो मैम 14 -14 तमा 14 कोनी ऑब्जेक्ट ता ऑटोमेटिकली नेगेटिव आसीला आगे मैम जमा सेटी पुट करिवानी अननोन अरे सपले आसलो कि पिले डियर 7 पिले सो कोला क्लास हमें वेट करथलु मैम आपन को सेट वेट करथलु घंटा पर कोन पे आपन क्लास ते बेटा गुटे मैम एक्चुअली आज दीटा लिंक दिया जाई छ ओदे गुटे लिंक दिया छ 7 टाइम गुटे दे छ ग्रेड 2 पे हमें जॉइन करला ग्रुप 7 टाइम देखौ थलो मैम हमें जॉबी जॉब तमे देखो तमे ग्रुप 7 देखेले भी तमे जॉइन कर जइबो नि तम पर गोटे ग्रुप रे अच्छा हेबे एबे से ना मैडम ता पूर्वपुर हम से ग्रुप रे जो हमको देखो नथिला मैम मैम हमको शो को नथिला मैम सेटा ओहो अच्छा हम भाबो थिले केमती पुनी आउ थरे पढाय पडियो हमको कहू थिले आसु नथिलो एबे बुझिलो केते गुडा हम पढे सालिनी बुझु थिलो ना एबे आसिलो नै मैम आसिलो ने 45 रो 50 रो अच्छा आसिलो त ताले बुझु आबे भी लेट रे स्टार्ट करलु 45 रन स्टार्ट करलु हो छाडो ए क्वेश्चन स्टा बुझिलो
तो मैंने पूछे लो कि अर्पिता सोनाली तमन कर हला आज्ञा मैम देखो तमे मैंने देखो तमे जदी लेट रे आसीलो सुनो जदी कहिबो आथरे कहिबे ना बुझिलो मु जो पॉइंट्स गुडा कहली इमेज फॉर्मेशन पई गोटे स्फेरिकल मिरर रे कोन कोन दरकार से पॉइंट्स गुडा सुनी छ यस मैम यस मैम तापरे एबे तो प्रॉब्लम कली हेइ गला समस्ते कहो ओके मैम अच्छा तदी हला आरंभ करियो अच्छा सुनो नेक्स्ट क्वेश्चन से देला कि डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट फ्रॉम ए कॉनकेव मिरर से देछि डिस्टेंस फ्रॉम एन ऑब्जेक्ट और डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट फ्रॉम ए कॉनकेव मिरर इज डिक्रीज्ड 15 सेंटीमीटर टू 9 सेंटीमीटर से देला मु गोटे गोटे क्वेश्चन करू छे अलग अलग क्वेश्चंस करबी गोटे आंसर सहित किछ लिंक नथिबा आरो सहित प्रीवियस सहित किछ लिंक नथिबा एंती सो आमे कोन कहले गोटे डिस्टेंस देला ऑब्जेक्ट रो जोटा के कॉनकेव मिरर रे देछि इट इज डिक्रीज्ड फ्रॉम 15 सेंटीमीटर टू 9 सेंटीमीटर द इमेज गेट मैग्नीफाइड 3 टाइम्स द इमेज गेट मैग्नीफाइड 3 टाइम्स देन दैट ऑफ द फर्स्ट केस लेट मोर फर्स्ट केस रो गोटे इमेज अछि जोटा की नेक्स्ट केस मो रखिबी जोटा की 3 टाइम्स फर्स्ट केस केस टू मैग्नीफाइड हबो से पचा छि की कैलकुलेट द फोकल लेंथ ऑफ द मिरर एफ पचारि छि एटा से पचार छि क्वेश्चंस आउ थरे सुनो से कोन देला क्वेश्चंस देला गोटे कॉनकेव मिरर अछि को मिरर आमे नवा कॉनकेव मिरर ता जानिबा निहाते दरकार बिकॉज हमको फोकल लेंथ रे वेरी करू छि गोटे कॉनकेव मिरर अछि कॉनकेव मिरर रे से दे छि कि ऑब्जेक्ट ता हमर कोन हो छि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस डिक्रीज करू छि 15 सेंटीमीटर टू 9 सेंटीमीटर तमन हमको दीटा जिंस अछि कहू छी इनिशियल 15 सेंटीमीटर अछि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तापर 9 सेंटीमीटर को आसीला से देला कि द इमेज गेट्स मैग्नीफाइड 3 टाइम्स देन दैट ऑफ द फर्स्ट केस माने 15 सेंटीमीटर थिला बेले जहां मैग्नीफिकेशन हला 9 सेंटीमीटर हला बेले मैग्नीफिकेशन ता 3 गुणा हेइ गला हमर कहाटू इनिशियली जहां मैग्नीफिकेशन थिवो से पता छ कि कैलकुलेट द फोकल लेंथ ऑफ द कोन मिरर फोकल लेंथ ऑफ द मिरर सुनो पिले मु आंको पढै दैथिले जदी तम माने थिबो त भलो कथा सुनिथिबो एबे हमको देई छि कोन इमेज कथा टोटली कहिनी इमेज कथा कहि छि कि क्वेश्चन ने सुनिलो भी कथा कहि छि टोटली इमेज कथा कहिनी ऑब्जेक्ट देई छि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ता डिक्रीज करु छि कि इंक्रीज करु छि आ फोकल लेंथ तमको देई छि नै कि फोकल लेंथ कथा से कहि छि अच्छा सुनो मैग्निफिकेशन एबे आमे कहिले मैग्निफिकेशन बाय यूजिंग फोकल लेंथ एंड ऑब्जेक्ट डिस्टेंस m इज इक्वल टू f बाय f माइनस u त माने थिलो एटा पढाइले एबे नै मैम एटा माने पॉइंट कहिले केमिते बाहरिला तमे 1 बाय u प्लस 1 बाय v इक्वल टू केते करू छ 1 बाय f एटा करू छ मल्टीप्लाई करो बोथ साइड रे यू जदी मु बोथ साइड रे यू मल्टीप्लाई करबी केते पाई गली 1 प्लस यू बाय वी इक्वल टू यू बाय एफ एबे 1 माइनस यू बाय एफ को देटा केते पाइबो हैला सल्ला एलसीएम नियो एफ माइनस यू बाय एफ होबो कि नहीं माइनस यू बाय वी मैग्निफिकेशन आर माने हैला मैग्निफिकेशन बाय यूजिंग एफ एंड यू फोकल लेंथ एंड ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी नाही एथि मोर मैग्निफिकेशन फार्मूला कोन माइनस वी बाय यू कि नाही एथि अछि कते माइनस यू बाय वी तार रेसिप्रोकल कर दियो माइनस वी बाय यू जदी नेबी एटा केते चेंज हे जइबो एफ बाय एफ माइनस यू हैला हां कि नाही हैला कि रे एठी हमें कौन बाहर करले मैग्निफिकेशन बाय यूजिंग फोकल लेंथ एंड ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एठी इमेज रो किछ कथा ही नहीं सो ये तुमको सही देला इनिशियली से देला तुमको मु मैग्निफिकेशन रखली एम से हमको एम केते दे छी एफ बाय एफ माइनस यू कॉनकेव मिरर अछि फर्स्ट केस रे ऑब्जेक्ट केते हला 15 सेंटीमीटर तापरटा डिक्रीज करि छी 9 सेंटीमीटर को मु रखली मते तो फोकल लेंथ भी किछ देइनी सो मु एफ एम इज इक्वल टू रखिली केते एफ बाय एफ प्लस 15 देखिलो गोटे इक्वेशन पाइले कि नाही कुह एटा बुझिलो यस मैम हां कि नाही कोनो समस्या पुने आउथर कहिबे हेला कि रे सुकांत हां देखो नेक्स्ट
सेकंड केस रे तमो कोन देला ऑब्जेक्ट डिक्रीज करूछे केते 15 टू 9 सेंटीमीटर नाही कि रे तारिनि केंतो 15 टू 9 सेंटीमीटर डिक्रीज करछे एबे को सेकंड केस रे जतो हम मैग्निफिकेशन लिखबी लेट सेकंड केस मैग्निफिकेशन नेली m डैश सेम फार्मूला पुट करली f बाय f माइनस u u टा एबे केते हे जाइछि 9 सेंटीमीटर डिक्रीज करछि ता माने मु लिखली पाइली देखो हैला m डैश ता हैला तमको ता परे कोन दैछि कैलकुलेट द फोकल लेंथ पचार छि मिरर रो बट ता पूर्वर से कोन देला इमेज गेट्स मैग्नीफाइड 3 टाइम्स देन दैट ऑफ द इनिशियल मैग्नीफिकेशन इनिशियल फर्स्ट केस लोटा छि फर्स्ट केस रो मैग्नीफिकेशन 2 सेकंड केस रो मैग्नीफिकेशन कोन हो छि 3 गुण बड से दैछि ता माने हमे कोन लिखि परबा एथि m डैश इज इक्वल टू 3 इनटू m यस और नो बुझिलो एबे m डैश ता तमे केते पाइछ f / f + 9 इज इक्वल टू 3 रहिला m ता तमे केते पाइलो f / f + 15 हां कि नहीं आज्ञा मैम हे गला एबे f f कैंसिल करि परिबो f + 15 जदि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नेबि 3 रे f + 9 को मल्टीप्लाई करो 3f + 27 yes or no बुझिलो एबे हमको फोकल लेंथ पचारि छि बाहर करबा पाई का केते एस जीवो माइनस 6 अच्छा वेरी गुड 3f - f = 15 - 27 एटा पाइलो 2f = - 12 f केते पाइलो माइनस 6 सेंटीमीटर पाइलो f - 6 सेंटीमीटर कॉनकेव मिरर हैला बुझल कि अनन जहां पचारथियो सेटी पुट करिवनी ऑब्जेक्ट देछि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पचारि छि मु फार्मूला सेत बलिका 1/u इक्वल टू 1/u प्लस 1/s इक्वल 1/v इक्वल टू 1/s लिखि जिवि मोर जेमिति कैलकुलेशन करबा कथा करि छि ऑब्जेक्ट ता ऑटोमेटिकली नेगेटिव बाहरिबो अनन क्वांटिटी जे पचारथि सेथि किछि भी साइन दबनी जे नोन थिबो साइन दबो लाइक म जदि कॉनकेव मिरर अछि हैविंग फोकल लेंथ 3 सेंटीमीटर मु -3 लिखिबि बुझी पाल लगे बे समस्त बुझी लो नेक्स्ट सुनो नेक्स्ट कौन देला सब क्वेश्चंस अलग अलग हो ची गोटे अलग ताठु आ गोटे अलग ताठु आ गोटे अलग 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 है ले कौन गोटे प्रकार रख ले तो मैं एक्वेंटेड है जी वो सही प्रकार रख गोटे ही कर रही थी ले सेमी ते तमरे जहाँ आसलो करी परी वो सपोज ए क्वेश्चन स्टार्ट क्या अलग हला फोकल लेंथ से ए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे छि बाहर कले सुनो एकटा गोटे करिवे आमे एटा तमको दे छि कोनो ए क्वेश्चन से कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट h से देला डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट कोन पचर छि बाहर करबा को देखो क्वेश्चन कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट h फ्रॉम ए कॉनकेव मिरर मिरर ता देला हमको कॉनकेव कॉनकेव मिरर आमे कहिले ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर 20 सेंटीमीटर कॉनकेव मिरर रो रेडियस ऑफ कर्वेचर नै गले 20 सेंटीमीटर बुझि पल्लो सो वाज टू ऑब्टेन ए रियल इमेज ऑफ मैग्निफिकेशन 2 कॉनकेव मिरर देछि रियल इमेज रो मैग्निफिकेशन 2 देला फाइंड द लोकेशन ऑफ इमेज आल्सो लोकेशन ऑफ इमेज से पचाछि केते होबो ता माने से कोन पचाला इनिशियली तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पचाला पुणी लोकेशन ऑफ इमेज भी पचारलानी बुझि पल्ला एबे बुझिल समस्ते गोटे कॉनकेव मिरर देला कॉनकेव मिरर रो हाइट से देछि कि एस हाइट रे हमर कोन अछि से देछि कि डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट h ऑब्जेक्ट रो हाइट ता दे देला h से कॉनकेव मिरर से डिस्टेंस रो अछि पचारि छि माने u के टाइम आवाज करू छ u केते पचारि छि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ता केते पचारि छि तापरे से कोन दै छै कॉनकेव मिरर फॉर्मेशन करू छै गोटे रियल इमेज आकु भी देला कोन पई
कन्वे कन्केव टा बोथ फॉर्मेशन करे रियल भी करे एंड हमको वर्चुअल भी करे सो से एथे दे देला कि कन्केव टा फॉर्मेशन करछि रियल इमेज ऑफ मैग्निफिकेशन हमको दे देला से 2 देन से पता जे फाइंड आल्सो द इमेज ऑफ द इमेज डिस्टेंस और से पता छि लोकेशन ऑफ इमेज दैट मींस इमेज डिस्टेंस एति कि हमको देला केमि त कोन बाहर करबा एटा प्रीवियस क्वेश्चन से अलगा नै कि कोन करबा कहो मैम मैग्निफिकेशन जो माइनस वी बाय यू इक्वल टू 2 सेइ टू माइनस वी इक्वल टू 2 यू क्यू नै कि तापर मिरर फार्मूला रे पके के बाहर करबा माइनस वी इज इक्वल टू 2 यू नै कि करबा नै देखो कॉनकेव मिरर रो रेडियस ऑफ कर्वेचर देला -20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ केता हबो -10 आकु रखिला हम हाथ रे एटा रहिला रियल इमेज रो मैग्निफिकेशन केते से दैछ तुमको मैग्निफिकेशन 2 बट रियल इमेज दैछ एठी त भूल कहि देलु तू जदी मो मैग्निफिकेशन -v / u 2 पुट करबी भूल हब आंसर बिकॉज़ से दैछ रियल इमेज मो तो साले पढाइले f - u मैग्निफिकेशन 2 देछि मो मैग्निफिकेशन -2 नेबी बिकॉज़ रियल इमेज बुझि पारलो -v / u = -2 बोथ साइड एबे माइनस कैंसिल हे गला वी केते पाइलो 2u कि नहीं हैला बुझिलो समस्त हां कि नहीं कहो यस मैम समस्त कर हैला नेक्स्ट मिरर फार्मूला लिखिबा 1/u + 1/v = 1/f 1/u आज इट इज मो रखली 1/v जगह रे मु अगेन लिखिबी 1/2u बिकॉज़ तमे पाइलो इक्वल टू केते लिखिलो 1/f हैला एबे आर जदि एलसीएम नबो केते पाइबो एलसीएम 2 + 1 3/2u इक्वल टू केते पाइलो -1/10 एलसीएम बुझी पालो त 2u एलसीएम एठी रहइबो 2 एठी रहइबो 1 3/2u हैला ताले f टा मु केते पाइली 2u/3 थैंक यू हमको दरकार कोन ऑब्जेक्ट u दरकार u टा को मु रखी परबी कि नहीं 3f/2 देखो हां कि नहीं कहो यस मैम यस मैम समस्त पूछिलो u = 3/2 f टा तुम केते दे छी -10 से पहले हमें ऑब्जेक्ट टा -15 ऑटोमेटिकली नेगेटिव आसला कि नहीं आगे मैम आइला पुट करिवनी भी केते पाइथिलो 2u केते पाइलो -15 केते पाइलो -30 इमेज ता कोन आसीला रियल इमेज हला जे से ऑलरेडी रियल इमेज तुमको दैछ माने भी ता नेगेटिव आसीला जदि भी पॉजिटिव आस्थन ता को हां राइट कोन एटा छै कोन त माने भी ता तमरा ऑटोमेटिकली नेगेटिव आसीला बुझिला एबे समस्ते एमते क्वेश्चंस करिवो सरीला ये गला रिफ्लेक्शन मिरर फार्मूला गला रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट देखा जाउ छै रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट रिफ्लेक्शन प्रतिफलन रिफ्रैक्शन प्रतिसरण प्रतिसरण मने नै त 9th 10th रे पढै छौ परा घोषित हो प्रतिफलन प्रतिसरण सार हमर करथियो परा फिगर हेइथियो करिना एटा सब हेइ गय मैम नै अरे भार्जर हेइथियो परा 10th परा अज प्रकार रे पढा होए किछि बुझाइ न त घोसाउथो सेटा एटा कॉम्पिटिशन अलगा थाय नै कि रे पाठ सेमिति किछ नहि घर लोक खाली 10th कहि कहि टेंशन करै दियंती 10th दबो तू एथर 10th एग्जाम अरे अछि कोन 10th एग्जाम काहे एमदि होउज नै केरे घर भीतर बसि पढि बाहर को जाइ परबिनि सेमिति किछ भी नहि एबे भाबिले माने एमति मेंटालिटी सब हमर हेइ जाइ छि माने सोसाइटी रे 10th एग्जाम सेमिति किछ भी नहि त
जने जदि आज यूजुअल 2 आवर्स 3 आवर्स पढिबो सकाळे 2 घंटा रात्रि 3 घंटा स्कूल फुल गला त आराम से केते केते परसेंटेज रखिबो जम्मा आमे पढुना टोटली पाठ पढुना जानतो त मु जम्मा पढेनि मु खाली खेले सुनो सीरियसली मु जम्मा खेले मते पढेनि खाली खेले बहुत खेले बढ़िया खेले तमन त खेलु नथिबो खेलो हम कोन खेलंती यस मैम हाँ सब तो डिस्ट्रिक्ट लेवल ब्लॉक लेवल सब जाए खेल बहुत खेले ए जो लॉन्ग जंप हाई जंप रनिंग अवश्य पारे नहीं सेकंड थर्ड हुए बट हाई जंप लॉन्ग जंप सब जाए बहुत खेले माने जहां भी खेले किंतु खेले माने यही टाइम के खाली यही खेल खेले माने घर रोहे खेले सब बेले दौड़ा दौड़ी चल थो छोट पे छोट बेले खेलती भी खेले सब टेन्थ तक तो भी खेलु पूरा पलू एरिया छाड़ी कल घर लोक देखे गाड़ी करेंगे आस पढ़ पुणी डाक पढ़ा को एरिया छाड़ पलू स्कूल आसिक गोडा गोडी सब खेल चोर पुलिस सब खेली थो बो बो चोरी सब खेली न थोड़ी रुमाल चोरी मस्त खेल सब जमा पाठ पढ़ा पे कौन रुमाल चोरी कौच गोटे खेलु गंडगोल कर दिए गंडगोल तो बढ़िया लगे थो मैडम मस्त गंडगोल करिया कथा ना ब्लड है देखो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट थाउ था बहुत हे गला तमे तो सब बेले पढु थिबो एबटा पढाटा दरकार सेतले किछि दरकार नथिला खाली पढुथिलो देखो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट रिफ्लेक्शन माने कोन कहिले रिफ्लेक्शन कोन कहुथिले इंटरफेस गोटे रिफ्लेक्टिंग सरफेस हैला इंसिडेंट हैला बैक करी जाउची नाही कि रिफ्रैक्शन कहिले कोन करबा देखो आमे एटा गोटे सरफेस नेले मु कहूनी को सरफेस भी कहूने गोटे सरफेस नेले एटा मोर नॉर्मल जे परपेंडिकुलर हैला से सरफेस को रखिली नॉर्मल रेडटा इंसिडेंट कोला इंसिडेंट रे आसीला आमे कोन कहउचंदी जेतले इंसिडेंट रे आसिला एटा गोटे मीडियम मु कहली एटा आ गोटे मीडियम कहले मीडियम माने एबे मु कहबी रेयरर मीडियम गोटे डेंसर मीडियम गोटे कुहा हबो तम कुहा हबो रेयरर डेंसर सब कुहा हबो रेयरर लेखिले गोटे डेंसर लेखिले गोटे गोटे मीडियम रो आ गोटे मीडियम को आसुची रेज टाइम में कहउचंती एटा जे सेपरेट करूची हमर दीटा मीडियम को ताको मु कहली कोन इंटरफेस कोन कहले आमे इंटरफेस बुझ पाल एटा को मु कहली इंटरफेस दीटा फेस को जे सेपरेट कला हैला एबे आमे कोन कहले जे थने इंसिडेंट रे आसुची इंटरफेस रे स्ट्राइक करूची ये कोन होउची पार्शियली माने पार्ट पार्शियली आर कोन हे जाउची रिफ्लेक्टेड हे जाउची आउ किछि पार्ट आर कोन हे जाउची रिफ्रैक्टेड हे जाउची ता माने एटा कोन हे जाउची मीडियम देई की पास करी जाउची अदर मीडियम को आसी जाउची एटा जदि मोर एंगल ऑफ इंसिडेंट एटा मोर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बट सेठी तमे कहितलो एंगल ऑफ इंसिडेंट इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन किंतु एंगल ऑफ इंसिडेंट इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन तमे कहि परिबो नाही सेम एंगल रे रिफ्रैक्शन होबो नाही बुझि पालो एबे हेला समस्तंगर ता माने आमे जनरली रिफ्रैक्शन को कोन कहले जो फेनोमेनन ता चेंज कर दउची पाथ ऑफ लाइट को एमिति हमरो लाइट रो पाथ को जे चेंज कर दउची फ्रॉम गोटे ट्रांसपेरेंट मीडियम जदि आमे नउचंती टू अनदर मीडियम को आमे सेटा कहउचंती रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बुझिलो समस्ते हैला एग्जांपल्स कोन कहि परबा प्रैक्टिकली कोन देखि छ एग्जांपल्स रिफ्रैक्शन बहुत सारा एग्जांपल्स देखि छ ता भीतर गोटे छोटो बेले तमे एग्जांपल्स करितिबो गोटे स्टिक फिक को नै कि जदि पानी नई भीतर रखिबो पोखरी भीतर बकेट रे रखि देखिबो अपर स्टिक आ लोअर स्टिक के एंगल ता अलगा हे जाथु एमति तमको देखा जाउथु नै ठीक अलगा देखा जाउथु बेंड हे जाइथु पानी भीतर बेंड हे जाइथु पानी ऊपर त तमरा रहिला नॉर्मल स्टिक ते स्ट्रेट हे के रहिथु पानी भीतर त बेंड हे जाइथु ड्यू टू रिफ्रैक्शन गोटे मीडियम रु आ गोटे मीडियम को गला सो आमे देखु चंदे गोटे मीडियम रु आ गोटे मीडियम को जदी रेज गुडा हमर जाउची देन से प्रोसेस को कहिले रिफ्रैक्शन हैना आरो भी दीटा लॉ आमे कहबा फर्स्ट लॉ रे लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन फर्स्ट लॉ आमे कोन कहले सेम इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस आमे इंटरफेस आमे कहले सब तक गोटे प्लेन रे रुस ता काम छाड़ सेटा दरकार नै दरकार कोन सेकंड लॉ वेरी वेरी इंपोर्टेंट सेकंड लॉ तमे कोन कहिबो स्नेल्स लॉ
स्नेल्स लॉ मन देखी सुनो स्नेल्स लॉ कौन कहिला साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंट जो एंगल ले इंसिडेंट हैला डिवाइडेड बाय साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इक्वल टू हमें कौन कहिले म्यू वन टू कौन कहिले म्यू वन टू ता माने कौन साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंट बाय साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इक्वल टू म्यू वन टू म्यू टा हैला मोर कौन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें देखते तक भी बाहर करी बस सुनो म्यू टा को हमें कहिले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द मीडियम और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन टू नो कहते हैं वन टू मैंने कौन फास्ट मीडियम रू सेकेंड मीडियम हमें देखिले rarer to denser air to water ta mane first medium to second medium jodi ame kahuchanti mu 1 to actually calculation bale likhibo mu 2 by mu 1 bujhila samaste mu 2 by mu 1 hela ki re tarini kan subendu sab hela ashish je sab acho au amar jane b 7 na kithila kota kahila majority jhiya achanti kahuni kichhi देख मि वन टू आम कौन कह सेकेंड मीडियम बाय फर्स्ट मीडियम है बुझला कह तुम पचार मैडम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कौन म्यू जो कहते म्यू वन टू फर्स्ट मीडियम टू सेकेंड मीडियम ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पुनी कैलकुलेशन हम सुन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू इक्वल टू लिखा स्पीड ऑफ लाइट स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम डिवाइडेड बाय स्पीड ऑफ लाइट इन मीडियम स्पीड ऑफ लाइट इन मीडियम एनी मीडियम रे आमे जदि नबा एनी मीडियम मींस स्पीड मींस ए वेलोसिटी तमे कहिबो म्यू रहिला स्पीड ऑफ लाइट केते लखो सी डिवाइडेड बाय स्पीड ऑफ एनी मीडियम रे रखिले वी ता माने म्यू इक्वल टू केते लिखिबो सी बाय वी बुझला समस्ते एमिते हमको बाहर करिया को पड़िबो तापरे बहुत सारा जिंस देथो सुन प्रीवियस रे सब बेले म कहू छी रिलेशन सब बेले मन रखिबो वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी वेलोसिटी सब बेले रिलेशन मन रखिबो 2019 ने आसथिला बारंबार म गल्ला पढाई पढाई आसु छी कहि कहि कि बे आसु छी एटॉमिक रे कहली न्यूक्लियर रे कहली एबे भी कहू छी तमको गोटे क्वेश्चन ने देला म्यू इज इक्वल टू आमे जान छथिन सी बाय वी हैला किंतु वेलोसिटी देनी हमको फ्रीक्वेंसी देछि वेवलेंथ देछि वी इज इक्वल टू नहे कि न्यू लैम्डा तुम पर पढ़ के आसलो वेवलेंथ लैम्डा इज इक्वल टू सी बाय न्यू बा वी बाय न्यू बा वी बाय फ्रीक्वेंसी कहउछ मन रखिबो 2019 ने आसथिला मन रखिबो बारंबार कहउछि वेवलेंथ लैम्डा इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी बाल्मर सीरीज रीमान सीरीज रे सब बाहर करलनी कौन मां कोला ने फ्रीक्वेंसी इक्वल टू 1 बाय लैम्डा सेम जिंस सब तमे गोटे जिंस माने रखि दबो कोन वेलोसिटी वी तमे जो देखो एत्ते गुडा जिंस माने रखु तो वी बाय न्यू ना सी बाय न्यू थिले पडथिन वी इज इक्वल टू सी बाय न्यू हां जिनस तमें हमको भी अच्छी तो लैम्डा इनटू न्यू ले परबी ए पर हेबो तमको स्पीड ऑफ लाइट जाना स्पीड ऑफ लाइट केते 3 इनटू 10^8 मीटर पर सेकंड वेवलेंथ देई छी फ्रीक्वेंसी देई छी बाहर करि परबो नि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जदी भी दे छी ठीक अछि जदी भी न दे छी फ्रीक्वेंसी दे छी वेवलेंथ रे छी एमिति बाहर करबो 2019 ने पढिथिला रिलेशन मन रखबो ऑल द प्रॉब्लम रे कॉल ले हे जीवो आउ देन बाल्मर सीरीज रे भी अछि
सपोज आ गोटे क्वेश्चन तुमको देला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास देला 1.5 म्यू हैला तुमको देछि स्पीड ऑफ लाइट 3 × 10⁸ तुम जानी छो क्वेश्चन से जदी भी न देला स्पीड ऑफ लाइट तुम पुट करबो 3 × 10⁸ तुमको पता जे फाइंड द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन मीडियम ता माने हमें कोन करबा म्यू हैला सी बाय वी वी दरकार सी बाय म्यू बुझ पाले बे सी ता हैला मोर केते 3 × 10⁸ डिवाइडेड बाय म्यू हैला 1.5 भी मोर दरकार पाइबो कि नाही हैला एरा केते हे जबो 2 × 10⁸ मीटर पर सेकंड 3 अछि 1.5 15/10 कर दियो 3 × 5 = 15 हे जबो 2 × 10⁸ मीटर पर सेकंड हैला काली बाकी तक पढिबो रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन लेंस मेकर्स फार्मूला थिन लेंस फार्मूला जोटा कहउछ काली सब सारिबो हम नोट्स सेंड कर देबे हां नोट्स सेंड कर दउछि रिफ्रैक्शन भी कर दउछि हैला तमे ताको खाली टिके चेक कर दबो